अस्सलाम वालेकुम भाइयों, कैसे हैं? क्या हाल है? सब खैरियत से होंगे। आज एक नया ब्लॉग है। मेरे दोस्त की गाड़ी है एन वैगन होंडा। उससे पहले होंडा तो है ही है, उससे पहले आज रोज़ा। और रोज़े में हमारे यहाँ देखें कोई बंदा आपको नज़र नहीं आ रहा होगा। बाहर भी कुछ नहीं, सन्नाटा है बिल्कुल। पर क्या करें, एक हमारा भाई है, उसके पास गाड़ी एक ही है और गाड़ी का गियर हो गया फारिग। और फारिग क्यों है वो मैं आपको बताऊँ, आप ख़ुद परेशान हो जाएंगे कि वो कूलेंट इस्तेमाल करता है। और कूलेंट के वजह से भी, यानी कूलेंट इस्तेमाल करने की वजह से भी इसका गियर नहीं बचा। इसमें आपको शायद देख आइडिया हो, जो गियर होता है ना, गियर के साथ लगा होता है वाटर कूलर होते हैं। ऑयल को ठंडा करने के लिए एक पानी कूलर लगता है, वो मैं दिखाता हूँ। ये आया गियर हमारे पास, अभी तो आपको बच्चा सा लग रहा होगा। ये चेक करें, ये टरपाइन समेत साथ हमने मंगवाया है, ठीक है। ये चेक करें, ये इसमें कूलर है जिसमें पानी चलता है। हम यहाँ चेक नहीं करवाते कि इसमें कितनी गाड़ी चल गई। इसको 60-70 हज़ार के बाद ना इसको लाजम आपको चाहिए, आप चेक करवाएं। इसको चेक करवाना चाहिए। चेक इसलिए करवाना चाहिए कि एक तो इसको 60 हज़ार के बाद इसका ऑयल चेंज करें, फ़िल्टर सर्विस करें। उसके बाद ये ऑयल को जो इसको चेंज ज़रूर कर लें। हम लोग चेंज नहीं करते, हम कहते हैं कंपनी ने दिया है, ये 3 लाख 4 लाख किलोमीटर चलना चाहिए। पर ऐसा नहीं है। ये जो जापानी गाड़ी है ना 660 सीसी, इनमें ये ख़ास तौर पे छोटे छोटे प्रॉब्लम आती रहती हैं। हमारे पाकिस्तान का उधर का जापान का बड़ा फ़र्क होता है। तो इसमें की वजह से जब ये लीक होता है ना, तो रेडिएटर में पानी आना शुरू होता है। रेडिएटर का पानी इधर आता है और ये सर्कुलेट जब करता है तो इसके अंदर कहते हैं ना ऑयल आ जाता है। ऑयल और पानी मिक्स गियर का होता है। तो आपको पता है इसकी जो प्लेटें होती हैं वो बड़ी नाजुक सी होती हैं। जब पानी एक बार लग जाए, फूल जाए, तो उसके बाद चलता नहीं है। एक और चीज़ आपको दिखाऊं कि उसकी वजह से, ये चेक करें, इसके अंदर क्रीम बनी हुई है कि इसका गियर का जब वो लीक हुआ है ना, जो ऑयल का ऑयल कूलर है, तो उसकी वजह से इसमें पानी कम हो गया, ऑयल इधर आ गया। ये पूरा इसके अंदर भी सेम, ये देख रहे हैं, ये चेक करें, ये निकल रहा है। और गियर को अभी इंजन को कह रहा हूँ, गियर को मैं निकाल नहीं रहा। अगर गियर का निकालना तो उल्टियाँ करना शुरू हो जाएगा। जैसे आदमी उल्टी नहीं कर रहा था, आदमी जैसे उल्टी कर रहा था ना, वो हो जाएगा काम। तो इसकी ये वो चीज़ें हैं जो हम कह सकते हैं कि ये मैं वो चीज़ें दिखा रहा हूँ आपको जो जब नसीब बुरे हो ना, स्पेशली, और किसी को हम नहीं ब्लेम कर सकते। जब नसीब बुरे होते हैं तो फिर ऐसे होता है। इसलिए कि हालांकि ऑयल चेंज होता है, इसका ऑयल चेंज हो रहा होता है। जब ऑयल चेंज हो रहा होता है ना, तो उस टाइम पे आपको लाजम चेक करना चाहिए, यार इसका गियर का ऑयल चेक कर दो, साफ़ है। वरना ये आपको पहले ही पता चलना शुरू हो जाता है इसमें कि इसमें थोड़ा थोड़ा पानी आना शुरू हो जाता है। तो भाई ने भी नहीं देखा, उन्होंने भी इसमें कूलेंट डालते कम हुआ डाल दिया, कम हुआ डाल दिया। जब ज़्यादा लीक हो गया, रेडिएटर में आ गया, रेडिएटर की बोतल में आ गया, तो उसकी वजह से ये गाड़ी भी हीटअप हो जाती है थोड़ी सी। जब खोला होगा, उन्होंने देखा, उन्होंने कहा हो ये क्या हो गया। उनके जहन में ये था कि शायद इंजन का तेल पानी मिक्स हो गया, हेड गैसकेट उड़ गया, पर ऐसे नहीं था। अल्हम्दुलिल्लाह उनका इंजन बच गया। तो इंजन भी आ गया, गियर भी आ गया। अभी जैसे भाई खोलना स्टार्ट करेंगे फिर दिखाते हैं आपको कि क्या कुछ इसका गया। हमें तो सिर्फ गियर नज़र आ रहा है, बाकी इसका रेडिएटर को सफाई करवा देंगे, बेहतरीन चलेगा। लो भाइयों ने खोलना शुरू कर दिया। बैटरी शैटरी मैंने निकाल दी है। अफ्तारी के बाद लड़के फ्रेश है। ये चेक करें ज़रा, इसको होश आ रही है कुछ। ये हमारा 24 घंटे में नशे में रहना है, खा पी के नशे ही है। लोग होता है कोई नशा करे काम करते हैं, ये खाते पीते नशे में रहता है। जब कोई चीज़ खा पी लेगा ना, फिर फुल नशे में टून रहता है। चला जा भाई, चला जा। ये चाय के लिए बंदे को भेजने, उसके नखरे उठाने पड़ रहे हैं साथ में। भाई खोलना इन्होंने शुरू कर लिया है। अल्लाह खैर कर, देखते हैं क्या निकलता है। ये एक और मेरा भाई आया चाय पीने के लिए, स्पेशल आता है। और इसके ना चेक करें, मत्थे का चबारा बना हुआ है। लोगों का मत्था होता है, इसका चबारा है। ये भाई लड़के खोल रहे हैं, यहाँ तक बम्पर चम्पर खोल दिया, जोर लगा रहे हैं अपना अपना जोर, जिसने कितना क्या कुछ खाया है।
एडा टाइट खुल नहीं रहा। खोलो खोलो इधर हो यार। रोज़े के बाद ये हालत है। ले भाईजान निकाल रहे हैं और ये चेक करें, इसका चेक करें पानी कूलर क्या हालत हुई है। ये नीचे चेक करें, निकालना शुरू निकालने लगे हैं, बाइक लगे हुए हैं। तो ये चेक करें इसकी हालत, जो उसका कूलेंट का जो हाल हुआ है ना, ये आप देख सकते हैं। पूरा चेक करें क्या पूरी हालत है। और अभी हमने इसका ये खोला नहीं है, अगर ये खोलते तो इसके अंदर और भी ज़्यादा भरा हुआ है। ये देख रही पूरा ठीक यहाँ सांस से नज़र आ रहा है। ये बाहर निकलने लगा, देखते हैं। ये भाई खोल गया, खोलना शुरू कर दिया भाई ने। ये चेक करें ऑयल, जो ऑयल पानी मिक्स हुआ है ना, या कुछ शायद नज़र आ रहा है कि नहीं आ रहा, पूरा लगा हुआ है। लाइट पड़ो भाई, ये खोल रहे भाई। इसलिए दोनों ही पास पास रख लिए हमने, ये पड़ा है और एक ये है, दोनों साथ रख के खोलना शुरू कर दिया। रात का टाइम है, लग रमज़ान है, ऊपर से थोड़ी ठंड भी है। तो ये है कि सोचा रात में काम थोड़ा ज़्यादा जल्दी ख़त्म होता है, दिन में तो काम होता नहीं है भाई। ऐसा ट्रे रख लो, निकले या कि नहीं, कुछ भी निकले कर लिया, अच्छा काम कर लिया जी, जो कर लिया ना तुम। पता नहीं भाई, मैं खून देने के मूड च भी नहीं गा, चेक कर रहे हैं। ये देखें भाई, ये इसका वर्कशॉप लस्सी पूरी कर दी हमने, पूरी वर्कशॉप में अपनी। ये आपकी गियर की जो रस्सी निकली है, ये देखें, ये लैदा हो गया गियर, भाई का गियर लैदा हमने कर दिया। ये चलो भाई उतर साइड, अच्छा साइड से करवा लो। मैं क्या थक गया कमीने, जिसमें तो लगेगा ना हाँ तू अज जोश है, मैंने तो लगता 24 घंटे खाना भी खा के तू नशे जी होना, तेन कदों होश आएगी। बकवास कर रहे सामने, तेन क्या याद वाल छोटे करा दी तो नशा ही लग रहा ना। ये सर ये चेक करें भाई, ये लग रहा है कहीं से फ्रेश हो, जितना मर्जी खाना खा के भी ये सेम ऐसे नशा ही लग रहा होता है। ये खुल गया, नया फिट करने लगे हैं, ट्रपाइन भी साथ में ही है। हमने कहा ट्रपाइन उसकी वॉश करेंगे, फ़ायदा नहीं है, उसके साथ ही हमने पूरा मंगवा लिया। ले भाईजान, भाई फिटिंग कर दी है। और ये मिट्टी चेक करें, मिट्टी डाल के हम नीचे सफाई रख रहे हैं, ताकि जितना कि इसमें से कस्टर्ड निकला है ना, वो कस्टर्ड पैरों को तंग ना करे। ये गियर दूसरा लगा देना, फिट कर दिया, ये फिट हो रहा है। इसका एक पाइप कम है, ये ओपनर इसका इधर गया, ओपनर किधर गया भाई, कराम ओवरफ्लो पैप कितने गया था, ओवरफ्लो पैप होएगा अलावा। फिटिंग कर रहे हैं, इसलिए मिट्टी इसलिए डाली है कि इसके ऊपर ना फिटिंग करना तो कपड़े ख़राब नहीं होते ना बंदों के। हम तो फिलहाल ऐसे ही है, अपनी वर्षा भी साफ़ रखनी पड़ती है, और कहते हैं साथ में गाड़ी भी साफ़ हो जाए तो बेहतर है, और इंजन साफ़ सुथरा हो जाएगा। कि जो उसकी हालत निकली है तो हिम्मत नहीं है हमारी कि उसको कहते हैं हम उसको हाथ भी लगाएं। जितना मोबलर और पानी मिक्स हो जाता है ना, तो झाग बनती रहती है। बाकी ये लगे हुए इंशाल्लाह भी इसको इंजन वापस रखने, फिटिंग के प्लान में है कि फ़िटिंग इसको इंजन चढ़ा दें। फिटिंग बेशक सुबह भी होती रहेगी, कोई मसला नहीं है, पर हम अभी चाह रहे हैं कि अभी फिटिंग हो जाए। उधर जाना तो उधर निकल जाना है भाई जी। ये इंजन वापस रखना शुरू कर दिया है। ये हमारा नशई, पहले साई था, अब ये नशई है। ये लोग नशा करे होते हैं, ये खा पी के नशे में रहता है। तेरे कहते चल रहे हैं तो फोरमैन नहीं इत्थे ता दिल नहीं करता काम करने। इनू मैं उधर ही भेज दांगा भाई, इनू ही कंपनी भेज रहे हैं। ये भाई फिल्टर को सर्विस करना पड़ता है ना, फिल्टर सर्विस करके धोया है, फिल्टर को तसल्ली करके इंजन फिटिंग हो गया। और रात के ये 12 बज गए हुए हैं,
अब भाई हमारा ऐसा है, इसको कुछ ना नहीं कर सकते। तो तकरीबन 12 बजे का टाइम हो गया, फ़िल्टर लगा रहे हैं। ये दिखाता हूँ फ़िल्टर बाहर निकले। भैया हो गया फ़िल्टर? किधर गया? उधर गए ने? हाँ हो गया साफ। दिखाओ ज़रा कितने है क्या? हाँ ये देखें जी, ये फ़िल्टर ये आपको नज़र आ रहा है। माशाल्लाह क्या नया फ़िल्टर अंदर, ये चेक करें। ये चीज़ें होती हैं कि जो काबली इंजन जो गियर मिला है आपको, वो कैसा गियर मिला है, इसमें ये जितना अच्छा गियर होगा उतना अच्छा चल जाएगा। देखिए ये वो चीज़ें बंद चीज़ें आती हैं, इसको आप अंदर घुस नहीं सकते। पर हम ये है कि इसका ना चैम्बर खुलवा लेते हैं, चैम्बर खुलवा के चेक कर लेते हैं। और यहाँ पे पाकिस्तान में ये स्पेशली है कि चैम्बर नहीं खोलने देते, ख़ास तौर पे जो CVT गियर होते हैं ना, वो कहते हैं यहाँ पे ऐसे ही देख लें, चेक गारंटी होगी, इसके अलावा कुछ नहीं देते। हम इसमें से तसल्ली करने के लिए हम कहते हैं हम खोल के देखेंगे हम। बस ये फिटिंग करने लगे हैं, गियर चैम्बर रह गया, तो सुबह इंशाल्लाह इसको कंप्लीट करके इसको रोड ट्राई करेंगे। ये भाईजान रेडिएटर सर्विस हो रहा है, सर्विस करवाया था। इंजन में ऑयल है ना, तो इंजन में से निकालना पड़ेगा कुछ, तो जितना गर्म होता है जैसे जैसे, तो मुझे लग रहा है इसमें शायद पेट्रोल भी डाला हुआ इन्होंने, तो स्मेल आ रही साथ में। देख रहे हैं कि सिर्फ गियर की वजह से इंजन के अंदर ही पानी गया, तो गियर कूलर लीक हुआ है तो रेडिएटर में आया, रेडिएटर से इंजन में पहुंच गया। और ये रहे वो भाई जो माशाल्लाह इसको गाड़ी को चलाते हैं, और अभी सोच के खुश हो रहे हैं। कुछ भी नहीं हुआ यार, मेरी गाड़ी नहीं है इसलिए। देखे जी, बंदे जब गाड़ी ख़राब हो जाए तो कहते हैं मेरी गाड़ी नहीं है। ये किसकी है पता नहीं, हमें खुद नहीं पता। अब जो पैसे देगा वो गाड़ी तो उसकी होगी। ले भाईजान, गाड़ी हमारी तरफ से होगी रेडी, कंप्लीट कर दी है, फिटिंग करके भाई को दे रहे हैं और लेके जा रहा है भाई गाड़ी। तो अल्हम्दुलिल्लाह भाई साहब काम ठीक हो गया। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आपको एहतियात करनी चाहिए, ये आपको फ़ायदा देती है, आपकी गाड़ी की सेफ्टी होती है। और आपकी मतलब आप रोड पे बंदा फिर रहा और गाड़ी ख़राब हो जाए और नया मॉडल और दिल करता अपना सर फाड़ ले। तो हमारा ब्लॉग यहीं तक था। दुआओं में याद रखिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जितना ज़्यादा आप शेयर करेंगे उतना ज़्यादा मेरे हौसले बढ़ेंगे और मैं आपको अच्छी से अच्छी गाड़ियाँ दिखाऊँगा और अच्छे से अच्छा प्रोजेक्ट दिखाऊँगा। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। अल्लाह हाफ़िज़।